बेटा ये खाओ। थैंक यू मम्मी। मम्मी मैं भी एक ले लूं? नहीं, ये सिर्फ चिंकू के लिए है, तेरे लिए नहीं। मैं जा रही हूँ यहाँ से। चिंकू देख, मैं तेरे लिए नई ड्रेस लाई हूँ। वाओ मम्मी ये बहुत सुंदर है। थैंक यू। मम्मी मेरे लिए भी ड्रेस लाई हो क्या? नहीं, मैं तेरे लिए ड्रेस नहीं लाई हूँ। मैं जा रही हूँ। चिंकू बहुत पतला हो गया है, ये ले बेटा नाशपाती खा ले। मैं भी मांगती हूँ। मम्मी मुझे भी नाशपाती चाहिए, प्लीज दे दो। तुझे नाशपाती नहीं मिलेगी, ये सिर्फ चिंकू के लिए है। मम्मी मैं तुम्हारी सगी बेटी नहीं हूँ क्या? तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो? अरे बेटा, पिंकी तो हमारे नाटक को सच मान गई। आज उसका बर्थडे है, हम उसको बहुत सुंदर से सरप्राइज देंगे। हैप्पी बर्थडे पिंकी, हैप्पी बर्थडे पिंकी। अरे बेटा, हम तो तुम्हारे साथ नौटंकी कर रहे थे क्योंकि हम तुमको बहुत अच्छा सरप्राइज देना चाहते थे। दोस्तों पिंकी के बर्थडे के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।